सो हेलो एंड वेलकम बैक टू द चैनल। सो आज हम लोग जाने वाले हैं जू, क्योंकि हमें पता चला कि वहाँ पे फिशेस के कुछ नए नए स्टॉक आए हैं। सो वहाँ जाके हम लोग देखते हैं कि कैसे कैसे स्टॉक्स आए हैं, कैसे कैसे फिशेस आए हैं। सो आपको टाइम वेस्ट ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे इस चैनल को, और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बाय।